फ़ोटो चेक करें और उसके बाद मैं आपको उस तरह की फ़ोटो बनाना भी सिखाऊंगा और आपको ये भी बताऊंगा आपने किस तरह फ़ोटो को बनाना है और प्रॉम्प्ट्स भी दूंगा। तो उसके लिए आपने कुछ भी नहीं करना, प्ले स्टोर पर जाकर इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इसे आपने ओपन कर लेना है। ओपन जब आप करोगे तो उसके अंदर आपने क्रिएट इमेज वाला ऑप्शन स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, आपने इस पर क्लिक लाजमी करना है और उसके बाद जहाँ पर आपने 3 प्रो वाला ऑप्शन भी ऑन कर लेना है और उसके बाद आपने प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके गैलरी से अपनी एक फ़ोटो को अपलोड करने के बाद जहाँ पर आपने एक प्रॉम्प्ट भी डालना है। ये वाला प्रॉम्प्ट्स मैं आगे आपको दे दूंगा, उसके बाद आपने इसको सेंड कर देना है क्योंकि आपकी जो फ़ोटो वो बनना स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन आपसे एक ही गुजारिश है, इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करके जाना क्योंकि आपको मज़ीद इसी तरह की वीडियो आगे मिलती रहेंगी। तो हमारी यहाँ पर फ़ोटो जनरेट होना स्टार्ट हो चुकी है। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं हमारी फ़ोटो बनकर रेडी हो चुकी है। तो उसके बाद आपने इस तरह की मज़ीद और फ़ोटो बनानी है तो यहाँ पर नीचे आप टेक्स्ट लिख सकते हैं हमारी एक न्यू फ़ोटो बना दो, वो भी आपको मिल जाएगी। लेकिन इसी वीडियो का हम प्रॉम्प्ट देते हैं तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर इसका भी यहाँ से आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।